बाद में दोस्तों जैसे अपडेट आ रहा है, अपडेट कर लेना है इसको। इतना करने के बाद में यहाँ से आपको बैक हो जाना है और यूट्यूब एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। कुछ इस प्रकार से ऐप इन्फो पे चले जाएंगे यहाँ पर और ये इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको यहाँ पर स्टोरेज यूज का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, ऊपर नीचे करके देख लेना है और इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ से क्लियर कैच कर लेते हैं। क्लियर कैच करके यहाँ से बैक हो जाते हैं और पॉज स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है ऊपर की तरफ, पॉज स्टॉप कर लेते हैं। इतना करने के बाद में यहाँ से बैक हो जाते हैं। जैसे हम बैक होंगे, बैक होने के बाद में दोस्तों आपको अपने मोबाइल के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है, रीस्टार्ट या फिर पावर ऑफ कर लेना है और आपको अपनी यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ओपन करोगे दोस्तों आप, तो यहाँ पर वीडियो के आइकन पे क्लिक करना है, प्लस के पे, और कोई भी वीडियो लेकर आप अपलोड कर सकते हैं। आपको साउंड प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों, आसानी से आवाज़ आने लग जाएगी। अगर नहीं आती है तो दोस्तों आपको वेट करना होगा कुछ टाइम के लिए, यहाँ पर कोई बग चल रहा हो तो इसके कारण, नहीं तो आ जाएगी उम्मीद है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना है। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियोस।